हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं कमल नंदलाल आप सभी व्यूवर्स का कुंडली टीवी की खास पेशकश कल क्या करें क्या ना करें में वेलकम करता हूं, अभिवादन करता हूं, स्वागत करता हूं। इस एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कल आपको क्या करना है और क्या नहीं। और एक खास बात, प्रोग्राम के आखिर में मैं आपको बताऊंगा एक स्पेशल उपाय। तो चलिए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि। मेष क्या करें? महालक्ष्मी मंत्र का जाप करें। मेष क्या ना करें? पीली चीजों का सेवन ना करें। वृष क्या करें? घी में शक्कर मिलाकर खाएं। वृष क्या ना करें? चाकू को खुले में ना रखें। मिथुन क्या करें? बहन को कोई तोहफा दें। मिथुन क्या ना करें? घर का दरवाजा खुला ना रखें। कर्क क्या करें? परिवार के संग धार्मिक स्थल पर जाएं। कर्क क्या ना करें? कांच के बर्तन इस्तेमाल ना करें। सिंह क्या करें? हनुमान चालीसा पढ़ें। सिंह क्या ना करें? जरूरत से ज्यादा जोखिम ना उठाएं। कन्या क्या करें? आज भभूति अपने सीने पे लगाएं। कन्या क्या ना करें? अपने व्यवहार में कटुता ना हो। तो एक विशेष सूचना फ्रेंड्स, कुंडली टीवी पर हमारा स्पेशल प्रोग्राम किस्मत जंक्शन जरूर देखें, क्योंकि किस्मत जंक्शन ही आपकी किस्मत को बदलकर आपके जीवन को बदल सकता है। और एक खास बात, प्रोग्राम के आखिर में मैं आपको बताऊंगा आज का विशेष टोटका, विशेष उपाय जो आपकी समस्याओं का समाधान करेगा। तो बने रहें मेरे साथ। तुला क्या करें? कुत्ते को मीठी पूड़ी खिलाएं। तुला क्या ना करें? फिजूल खर्चा ना करें। वृश्चिक क्या करें? घर में कोई मांगलिक काम कराएं। वृश्चिक क्या ना करें? खोए की चीज न खाएं। धनु क्या करें? तोते को मिर्च खिलाएं। धनु क्या ना करें? परिश्रम में कमी ना आने दें। मकर क्या करें? शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं। मकर क्या ना करें? काले रंग के कपड़े ना पहने। कुंभ क्या करें? हल्दी वाला दूध पिएं। कुंभ क्या ना करें? खाने में नमक का इस्तेमाल ना करें। मीन क्या करें? किचन में अशोक के पत्ते रखें। मीन क्या ना करें? कठिन कामों से न घबराएं। तो फ्रेंड्स, अब समय है आज के विशेष उपाय का। ये विशेष उपाय है उन लोगों के लिए जिनको ज्यादा दिन में नींद आती है और रात को नींद नहीं आती है। ऐसे लोग जो बायोलॉजिकल क्लॉक से अपने ज्यादा परेशान हैं, जिनको खाना खाने के बाद इमीडिएट दिन में नींद आ जाती है, उन लोगों को क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। हनुमान जी की उपासना करनी है और थोड़ी सी चाय पत्ती और नींबू हनुमान जी को अर्पित करना है। और अर्पण करने के बाद में उस चाय को उबालकर थोड़ा सा और डेली नींबू उसमें डाल करके वो चाय जरूर पीनी है। और ये दिन के समय में पीनी है। आपकी नींद निश्चित रूप से भागेगी दिन की और आपका बायोलॉजिकल क्लॉक जो है वो ठीक होगा। क्योंकि यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपके बॉडी में जो ऑक्सीजन की कमी के कारण आपको ज़्यादा नींद, ज़्यादा थकावट महसूस होती है, वो कमी जो है वो दूर हो जाएगी। कल क्या करें और क्या ना करें में बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी जहां मैं आपको बताऊंगा आपको परसों क्या करना है। तब तक के लिए अपने मित्र कमल नंदलाल को इजाजत दीजिए, इस उम्मीद के साथ कि आपका आने वाला कल आज से कुछ बेहतर हो। लेकिन एक खास बात और, हमारा YouTube चैनल शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार, शुभ रात्रि।